खोखते खोखते मुझे खांसी हो जाती है, मैं क्या करूं? तुमको जब बहुत खांसी होता है तो सबसे पहले जिसको अदरक बोलते हैं, जिंजर बोलते हैं, उसको रस निकाल लो और पान के पत्ता को कुछ के उसको उसमें से रस निकाल के 1 चम्मच बना लो और उसको थोड़ा गर्म कर लो और उसमें मध डाल दो और उसको खा लो। तो 1 बार से 2 बार खाओगे तो खांसी गायब हो जाएगा, साफ हो जाएगा, साफ पत्ता साफ हो जाएगा। और ये 2 बार 3 बार करो, दिन में 1 बार से 2 बार और 2-3 दिन करो तो आप खांसी पूरे साफ हो जाएगा। लेकिन मध कभी भी गर्म करके नहीं रखना। मध जब ये दोनों गर्म हो जाएगा, अदरक के रस और क्या बोले पान के रस को गर्म करके ऊपर से मध रखना है। मध कभी भी गर्म नहीं रखना। ओके, ओके, बाय। बाय।